आपको भी मालगाड़ी बाकी ट्रेनों से बड़ी लगती है? क्या सच में मालगाड़ी बड़ी होती है? सब बताएंगे। वीडियो को अभी से लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब भी। देखो, ट्रेन की लंबाई लूप लाइन के बराबर होती है और लूप लाइन की लंबाई 650 मीटर होती है और पैसेंजर ट्रेन की लंबाई भी 650 मीटर ही होती है और एक ट्रेन के डिब्बे की लंबाई 25 मीटर होती है और एक ट्रेन में 24 कोच होते हैं और एक इंजन होता है। और वहीं मालगाड़ी के डिब्बे की लंबाई पैसेंजर ट्रेनों से आधी होती है, मतलब 15 मीटर का एक डिब्बा होता है मालगाड़ी में। अब क्योंकि मालगाड़ी में ज्यादा डिब्बे होते हैं और ये थोड़ा धीरे भी चलती है बाकी ट्रेनों से, इसलिए हमें मालगाड़ी ज्यादा लंबी लगती है, लेकिन होती बराबर ही है। लेकिन क्या